चलिए शुरू करते हैं। लब और डब साउंड में क्या डिफरेंसेस है इसके बारे में देख लें। तो जो लब साउंड है और डब साउंड है, अभी हम लोगों ने देखा था कार्डियक साइकिल में। ये कार्डियक साइकिल के दौरान ये दोनों साउंड क्रिएट होते हैं, और ये क्या इनमें दोनों में डिफरेंसेस है वो थोड़ा सा हम लोग देख लें। तो जो लब साउंड है ये प्रोड्यूस होता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल। जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है उसके दौरान होता है। वेंट्रिकुलर सिस्टोल का मतलब क्या हुआ कि जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करता है, वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करा तो हमारा जो उसमें वेंट्रिकल्स में ब्लड है वो रिटर्न होकर के ऑरिकल्स में नहीं चले जाए। वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट किया तो उसमें क्या होना चाहिए, उसमें होना चाहिए जो पल्मोनरी आर्च और सिस्टमिक आर्च से होते हुए हमारा ब्लड जो है बाहर आना चाहिए, एक लंग्स की तरफ जाएगा, एक बॉडी की तरफ जाएगा। लेकिन अगर उस समय में हमारा अगर जो है आर्टरियो वेंट्रिकुलर वाल्व जो होगा, ये कब प्रोड्यूस होता है, आर्टरियो वेंट्रिकुलर वाल्व जब क्लोज होता है, जब क्लोज होता है तब यह साउंड क्रिएट होता है। ये जो साउंड होगा थोड़ा सा क्या होता है कि लॉन्ग ड्यूरेशन का होता है, लॉन्ग ड्यूरेशन का होता है, और थोड़ा सा कम जो है लाउडर होता है, लेस लाउडर होता है ये, ठीक है। थोड़ा सा जल्दी ये खत्म हो जाएगा, और लाउड जो इसका जो आवाज होगा वो थोड़ा सा धीरे होगा, ठीक है। अगर हम बात करें डब साउंड के कंपैरिजन करें तो डब साउंड कब होगा, डब साउंड के बारे में मैंने बताया था क्या, ये होता है ज्वाइंट डायस्टोल है। डायस्टोल जब होता है, ज्वाइंट डायस्टोल जब होता है उसके दौरान ये क्रिएट होता है। ज्वाइंट डायस्टोल का मतलब क्या है, डायस्टोल का क्या मतलब, रिलैक्स होना। तो जैसे ही हमारा मसल्स रिलैक्स करेगा तो क्या होगा, जैसे रिलैक्स किया तो जो वाल्व होते हैं वो वाल्व क्या होंगे, ये सेमी लूनर वाल्व क्या होते हैं, वो हो जाएंगे क्लोज। अगर ऐसा नहीं हुआ तो रिलैक्स कंडीशन में सेमी लूनर वाल्व का जो ब्लड है वो भी वेंट्रिकल्स में आने के चांसेस रहेंगे, मतलब बैक फ्लो हो जाएगा। जिसको रोकने के लिए क्या होता है कि सेमी लूनर वाल्व क्या होता है, क्लोज होता है एक साउंड के साथ। तो सेमी लूनर वाल्व जो क्या होगा, क्लोज होगा, सेमी लूनर वाल्व, ठीक है। ये क्लोज होते कहां पे, ये सेमी लूनर वाल्व जो है ये कहां पे होते हैं, ये होते हैं आपके जो अपना पल्मोनरी वेन और मेन एओर्टा का बेस वहां पे ये प्रेजेंट रहता है, बेस होता है वहां पर ये प्रेजेंट रहता है, ये चैम्बर की तरफ प्रेजेंट रहता है। तो क्या करता है ये कि ये सेमिलुनर वर्ब जब ज्वाइंट डायस्टोल होता है उस समय में क्या होता है कि ये एक साउंड क्रिएट करता है और उसके साथ ही ये क्लोज हो जाता है। और जैसे क्लोज हुआ तो कंडीशन क्रिएट होगा। कंडीशन ये है कि इसमें ये क्या होगा, थोड़ा सा जो डब वाला साउंड होगा ये क्या होता है कि लाउडर होगा, ये लाउडर होता है, ठीक है। लाउडर होने के साथ साथ इनका जो समय रहेगा, समय अंतराल है, जैसे ये हुआ लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए तो ये हो जाएगा शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है, ठीक है। तो ये दो साउंड थे, लब और डब साउंड जो होता है वो क्रिएट होते रहता है हर एक, जितनी बार कार्डियक साइकिल होगा, एक कार्डियक साइकिल में एक बार हमारा ये साउंड क्रिएट होगा, एक बार लब एक बार डब। मतलब हम जो हमारा दिल हम बोलते हैं ना धक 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 कर रहा है, धक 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 जो करते रहता है, तो वो साउंड धक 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 नहीं है, वो है लब डब लब डब लब डब लब डब। तो वो हमारा जो है एक बार कार्डियक साइकिल हुआ यानी कि 0.8 सेकंड का जो समय लेता है उसमें हमारा एक लब साउंड क्रिएट होगा, एक डब साउंड क्रिएट होगा। ओके, तो ये सब सारे प्रोसेस थे। और यहां पर जो ये हमारा एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व है ये कहां पे रहता है, ये रहता है अपना इसको हम लोग बोलते हैं बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व बोलते हैं। वैसे ये भी होते हैं अपने ट्राइकस्पिड वाले ही, सेमिलुनर भी ट्राइकस्पिड नेचर की होते हैं, ठीक है। ये होते कहां पे हैं, तो ये होते हैं ऑरिकल्स और बिटवीन ऑरिकल्स एंड वेंट्रिकल्स, ठीक है, लेफ्ट एंड राइट साइड दोनों में होंगे। तो लब और डब साउंड क्रिएट होने का पीछे ये सबसे बड़ा रीजन है। तो अब हम लोग चलते हैं, अब हम लोग जो दूसरा टॉपिक है उससे बात कर लेते हैं जिसका नाम है हार्ट रेट के बारे में देख लेते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं हार्ट रेट के बारे में। तो हार्ट रेट क्या होता है कि हमारा हार्ट जो है कितना टाइम बीट करता है 1 मिनट में। अगर हम बात करें तो एक नॉर्मल हेल्दी पर्सन की बात करें, नॉर्मल एडल्ट है, अगर नॉर्मल एडल्ट है पर्सन है तो इनमें जो है हमारा हार्ट जो बीट करेगा, जो हार्ट रेट होगा वो होगा 72 टाइम्स पर मिनट के रेशियो से जो है क्या होता है ये बीट करता है। अगर वहीं पे बात करें कि अगर कोई बीमार पर्सन है या ओल्ड पर्सन है तो उनमें क्या होगा, ओल्ड पर्सन में क्या होगा
कम हो जाएगा। ओल्ड पर्सन में इसलिए कम हो जाएगा, ओल्ड पर्सन में हो जाएगा 60 पर मिनट। ओल्ड पर्सन में कम होने के पीछे का रीजन ये है क्योंकि जैसे जैसे वो ओल्ड होते हैं वैसे वैसे क्या होता है कि जो हमारा आर्टरी का जो मसल, आर्टरी का जो हमारे फाइबर्स होते हैं ना, आर्टरी वाले फाइबर्स, वो क्या हो जाते हैं, धीरे धीरे अपनी इलास्टिसिटी को लूज कर देते हैं। अब हमारा जो वाल्व है वो लेस इलास्टिक हुआ, लेस इलास्टिक हुआ तो जितना उसका जो प्रेशर होगा, ब्लड का जो प्रेशर हो रहा है, जो एक्सर्ट कर रहा है आर्टरी के वॉल पे, वो उतना ही ज्यादा वो कम हो जाएगा। तो हार्ट का रेट जो हो जाएगा ब्लड के फ्लो होने का, वो उतना ही कम होता जाएगा धीरे धीरे। जितना भी ओल्ड होते जाएंगे, कोई बीमार पर्सन हो जाएंगे, आर्टरी के जो फाइब्रिक के जो इलास्टिसिटी होती है, फाइबर्स की जो इलास्टिसिटी होती है, वो धीरे धीरे रिड्यूस होने के कारण में हार्ट बीट क्या हो जाता है, कम होते जाता है। तो 60 पर मिनट हो जाएगा। वहीं पे हम न्यू बॉर्न बेबी के बारे में बात करें तो वो वहां पर मैं न्यू बॉर्न बेबी के बारे में बात करें तो ये यहां पर उनके पास ज्यादा होता है, 130 पर मिनट हो जाएगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि हार्ट रेट जो है बढ़ता और घटता किस कंडीशन में है। तो घटने के पीछे रीजन है, अगर ये हम बहुत बात कर रहे हैं कि हार्ट रेट हमारा जो है डिक्रीज कर रहा है तो होगा डिजीज कंडीशन में या ओल्ड कंडीशन, ओल्ड और डिजीज कंडीशन में होगा। अगर हम बात करें कि हार्ट रेट हमारा इंक्रीज कब कर रहा है तो जब हम क्या करें, एक्सरसाइज करेंगे, एक्सरसाइज के कंडीशन में या एनी इमोशंस के कंडीशन में। ठीक है, फीवर के कंडीशन में, टेम्परेचर बढ़ेगा तो भी हार्ट रेट हमारा बढ़ जाता है। ठीक है, अब क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ता है तो हार्ट रेट हमारा बढ़ता है। यानी कि अगर हम बात करें कि टेम्परेचर अगर बढ़ रहा है, टेम्परेचर अगर इंक्रीज करेगा, अगर 1 डिग्री से, अगर 1 डिग्री टेम्परेचर अगर इंक्रीज करेगा ना तो हमारा जो हार्ट का रेट है वो बढ़ जाएगा। हार्ट रेट इंक्रीज बाय 10 पर मिनट। ठीक है, 10 पर मिनट, यानी कि अभी 72 है तो 1 डिग्री से अगर बढ़ गया टेम्परेचर, मतलब 1 डिग्री अगर बढ़ा, नॉर्मल मान लेते कि 37 डिग्री सेल्सियस है, 38 अगर हो गया तो वहां पर में जो है 10 यानी कि 72 से 82 ये हो जाएगा हमारा टोटल। ठीक है, इफ टेम्परेचर इंक्रीज्ड बाय 1 डिग्री, तो ये चीजें हो जाएंगी। अब क्या है कि हम लोगों ने देख लिया कि एक्सरसाइज वगैरह जब करते हैं तो ये सब सारी चीजें होती हैं। अब क्या है कि हमारा जो हार्ट रेट इंक्रीज कर रहा है, यानी हम यहां पे बात करें कि इमोशंस वगैरह के कंडीशन में, तो एक हार्मोन होता है जिसका नाम है एड्रीनैलिन हार्मोन बोलते हैं इसको। ठीक है, ये जो है एड्रेनलिन हार्मोन क्या होता है, एड्रीनल ग्लैंड से जो है ये सीक्रेट होता है। ये जो है रेस्पॉन्सिबल होता है हार्ट रेट को इंक्रीज करने में, रेस्पॉन्सिबल फॉर इंक्रीज हार्ट रेट। ठीक है, हार्ट रेट को इंक्रीज करने में ये सबसे ज्यादा रोल प्ले करता है। अब क्या होता है, दूसरी चीज ये है कि हमारे बॉडी में मेटाबॉलिक रेट जैसे जैसे हाई होता जाएगा, यानी किसी भी ऑर्गेनिज्म की बात कर लें कि जिसमें मेटाबॉलिक रेट जितना ही हाई रहेगा, यानी कि जिसमें भी वर्क करने का या बॉडी में अंदर जितने भी कंडीशंस होते रहते हैं, कैटाबॉलिक एनाबॉलिक जितने भी रिएक्शन चलते रहते हैं, वो जितना ही फास्ट होगा, वो जितने ही ज्यादा होंगे, उसमें उतना ही जो है हार्ट रेट ज्यादा होगा। इसके लिए मैं बता देता हूं, पहले ये सुन लीजिए कि क्या होगा कि मेटाबॉलिक रेट इंक्रीज अगर करेगा तो क्या हो जाएगा, हार्ट रेट विल ऑल्सो इंक्रीज। ठीक है, दोनों चीज इंक्रीज करेगा। अब एक कंडीशन और है जहां पर में हार्ट रेट जो है सो इंक्रीज करता है। एक कंडीशन है कि जहां पर मान लीजिए कि हमारे बॉडी में हम ज्यादा एक्सरसाइज करेंगे, इसका मींस क्या है कि हमारे बॉडी में कहीं ना कहीं ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट हो रही है। ऑक्सीजन करेंगे, एनर्जी की ज्यादा बढ़ रही है। एनर्जी कब होगा, जब ग्लूकोज जो है रिएक्ट करेगा, ऑक्सीजन से रिएक्ट कर रहा है तो वहां पर में एनर्जी जनरेट होगा, एनर्जी की जरूरत पड़ेगी हमारे बॉडी में, तो वहां पर में ऑक्सीजन चाहिए। तो क्या होगा, ऑक्सीजन को कौन कैरी करता है, हमारा आरबीसी ऑक्सीजन को कैरी करेगा। आरबीसी में भी कौन, हीमोग्लोबिन, यानी कि वो रन करेगा फास्ट। आरबीसी रन करना चाहिए ना हर एक पार्ट फास्ट हीमोग्लोबिन को लेकर के, और हीमोग्लोबिन के पास क्या रहता है, ऑक्सीजन। तो जितना फास्ट आरबीसी रन करेगा, जितना ही फास्ट हमारा ब्लड रन करेगा, हीमोग्लोबिन रन करेगा, उतना ही फास्ट जो है हमारे किसी स्पेसिफिक पार्ट में ऑक्सीजन पहुंच जाएगा। बस यही सबसे बड़ा रीजन है कि हार्ट रेट को इंक्रीज करने का। ठीक है, तो ये सब सारी चीजें हम लोगों ने देख लिया है। अब हम जो बात करेंगे मेटाबॉलिक रेट के बारे में, हम लोगों ने बात करा है। तो जो मेटाबॉलिक रेट है, कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिससे मेटाबॉलिक रेट बहुत कम होता है। तो मेटाबॉलिक रेट अगर कम होता है, जैसे हम ले लेते हैं यहां पर में, अगर हम लेते हैं रैट में बात कर लेते हैं, रैट का
रेट का होता है मेटाबॉलिक रेट हाई, तो मेटाबॉलिक रेट क्या होगा, रेट का मेटाबॉलिक रेट हाई हो जाएगा। तो हाई होगा तो इसका क्या होगा, ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा। तो ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा, यहां से ब्लड रेट, सॉरी हार्ट रेट ये भी हाई कर जाएगा। हाई कितना हो जाएगा, हार्ट रेट हाई होकर के इनमें हो जाएगा 200 पर मिनट, इनका जो होता है रेशियो पर मिनट में, रैट के जो हार्ट होते हैं पर मिनट में 200 टाइम्स जो होते हैं बीट करते हैं। वहीं पे हम एलिफेंट की बात कर लें, एलिफेंट की बात अगर हम कर लेते हैं, इसी कंडीशन में ले लेते हैं एलिफेंट के बारे में, अगर यहीं पे ले लेते हैं एलिफेंट के बारे में ले लेते हैं, तो एलिफेंट का जो हार्ट होता है वो कितना बीट करता है, एलिफेंट का हार्ट बीट करेगा 25 पर मिनट। ठीक है, ये क्या होता है 25 पर मिनट, यानी उनके बॉडी में मेटाबॉलिक रेट कम होता है, जितना बड़ा शरीर एनर्जी उतना ही ज्यादा स्टोर हो पाएगा। ठीक है, तो उनके बॉडी में क्या होता है कि मेटाबॉलिक रेट के जरिए जो है वो डिपेंड करता है। ये तो बता ही दिया मेटाबॉलिक रेट कैसे हमारा डिपेंड करेगा हार्ट रेट पर, तो मेटाबॉलिक रेट उनमें कम होता है और हार्ट रेट जो होगा उनका वो डिक्रीज रहेगा, वो कम रहेगा। तो ये सब सारी चीज हम लोगों ने देख लिया है कि हार्ट रेट कैसे इंक्रीज करता है, कैसे डिक्रीज करता है। अब जो है हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे कि स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, कार्डियक आउटपुट क्या होता है, पल्सेस क्या होते हैं, इन सब चीजों के बारे में देख लेते हैं।